इस ठंड में ठंडे पानी से नहाना इन दोनों भाइयों के बस की ना थी, इसलिए मैंने मंगा ली 1500 की रोड जो पानी को कर देगी तुरंत हॉट। इतनी महंगी? ये देख 20 रुपए की रोड जो पानी छोड़ चाय मैगी सब गर्म कर देगी। 1500 की रोड से भी जल्दी कर देगी। हाँ कर देगी। तो फिर हो जाए कॉम्पिटिशन। हो जाए। सुन, अगर हारा तो बाहर बालकनी में नहाएगा, वो भी ठंडे पानी से। ठीक है। सबसे पहले हम करेंगे इन दोनों रोड से पानी को गर्म। पूरे 10 मिनट हो चुके हैं, अब देखते हैं किसका पानी ज्यादा गर्म है। अब हम बनाएंगे इनसे चाय। अब देखते हैं 5 मिनट के अंदर ये चाय बन पाती है कि नहीं, लेकिन उससे पहले आप सब्सक्राइब बटन दबाओ। ये मेरी उबलने लगी है। अबे तेरी तो रोड ही जल गई। अब है फाइनल राउंड, मैगी बनाने की बारी। लेकिन तू कैसे करेगा, तेरी तो जल गई ना।